20 हज़ार तक 20,000 ठीक है। जैसे बर्थडे गिफ्ट करना इधर गद्दा लाया बता दो मतलब दिल्ली मार्केट हम तो ले आए हैं। दिल्ली मार्केट हम तो दिल्ली मार्केट ले आए हैं। दिल्ली मार्केट जो साइकिल बाजार है ना सब कोई दिल्ली। अच्छा हाँ कलर ही चेंज आता है, बाकी तो मतलब सब चाइनीज आइटम है। ठीक है हाँ ठीक है यहाँ पे तो 4-5 रात चलता है, तो 2-3 दिन से चलने लगा तो वही आधा घंटा 1 घंटा तो चलेगा। चार्ज में टाइम लगता है। राम राम जी चलोगे?